कि प्रोवाइड किया है करेक्ट है। फर्स्ट का केवल ए कर दीजिए, बाकी सारे आंसर्स आपको करेक्ट दिए। और अब आपको पेपर में कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 16 कुणाल पूछ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 16 डिस्कस करेंगे। 16 के पहले कोई है जिनको डाउट है तो चैट बॉक्स में लिख दे उसको जल्दी से, बिफोर क्वेश्चन नंबर 16, 16 के पहले। Is there any doubt before question number 16? Okay. 4, 13, 9, 12. Sir, Google. बिफोर फोर कोई डाउट है? चार के पहले चलिए। ओके, हियर वी डिस्कस क्वेश्चन नंबर 4। द एंगल बिटवीन टेंजेंट ड्रॉन फ्रॉम द पॉइंट 1,4 टू द पैराबोला वाई स्क्वायर इक्वल्स टू 4x। देखिए क्वेश्चन नंबर 4, you have to find the angle between tangents जो कि external point 1,4 से parabola y square equals to 4x पे draw किया। So when we have to find the angle between tangents, this point is 1,4 and the parabola is y square equals to 4x. And we have to find the angle between these two tangents. जो external point से दो tangent draw किए हैं उनके बीच में angle find out करें। And for this, सबसे पहला आप ये दोनों tangent, once we get the slope, then we get the angle between the tangents. We have to find the slope. और आपको बताया है external point से दो tangent draw करने के लिए we use point slope formula. First we suppose that the slope of this tangent line is 4 m. So now using point slope formula we get the equation of tangent, we get the equation of line. So line ka equation ho jayega y minus 4 equals to m x minus 1, which can be written y is equals to mx plus 4 minus m. This is our tangent. And we know that this line touches the parabola. But if this line touches the parabola, then condition of tangency, y parabar mx plus c. If this line touches the parabola, then the condition of tangency is c equals to a by m. Now using this condition, our c is 4 minus m is equals to a, a का वैल्यू 1 है क्योंकि पैराबोला y स्क्वायर इक्वल्स टू 4ax होता है, a की जगह पर 1 है, तो c is equals to a by m, m तो m ही है। So now this we get a quadratic in m, m से cross multiply करिए, so we get 4m minus m square equals to 1, और we get m square minus 4m plus 1 equals to 0. This is a quadratic equation in m. And now, with the help of this quadratic, we find the values of m. Aapko do m ki values milengi, jo ki ye do tangent ke slope honge. So now, formula method ka formula, m equals to minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a. So we get m is equals to 4 plus minus 12 by the which can be written 2 root 3 by 2, which is 2 plus minus root 3.
Now we have the slopes, and once we get slope, then angle का जो formula होता है, we suppose that angle between tangent is theta. So tan theta के लिए formula m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2. इसको calculate कर लीजिए root 3 आता है, and therefore angle is 60 degree. So pi by 3 is the angle between tangents. This is question number 4. Page number 1. Take the screenshot, koi doubt hai to puch lijiye. Sir, wo last step aur ek baar batana. देखिए वंस वी गेट स्लोप, हमको ये दो स्लोप मिल गए, एक को m1 नाम दे देना, एक को m2, और m1 m2 का वैल्यू जब आप यहाँ पर पुट अप करोगे, सो यू गेट रूट थ्री, एंड रूट थ्री इज टेन सिक्सटी, देयरफॉर थीटा इज 60 डिग्री, एंगल बिटवीन टेंजेंट इज 60 डिग्री. नाउ टेक दी स्क्रीनशॉट. हेलो, हाँ अंशु बोलो, क्या बोल रहा सर? एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दो. कौन सा वाला? देखो एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बनाए, और ये टेंजेंट लाइन का इक्वेशन, लाइन की इक्वेशन लिखने के लिए हमको दो बातें जरूरी है, पॉइंट चाहिए और स्लोप चाहिए. सो वी सपोज दैट की स्लोप एम, सो पॉइंट स्लोप फॉर्मूला लगाया, वाई माइनस वाई वन इक्वल्स टू एम, एक्स माइनस एक्स वन. सो वी गेट दिस लाइन, और वी नो दैट इफ वाई इक्वल्स टू एम एक्स प्लस सी टचेस द पैराबोला, then condition of tangency होती है c, c का value 4 minus m है, c is equals to a by m, a 1 है, m तो m ही है, so we get quadratic, ये quadratic को solve किया, so we get two values, और ये दोनों values को यहाँ पर tap किया, so we get the angle. अभी भी कोई doubt हो तो पूछ लीजिए, screenshot ले लें. Moving on to the next doubt, which is question number 9. After 4, we discuss question number 9. सिक्स वाला ही बता. हेलो कुणाल, क्या बोल रहे हो? सर सिक्स वाला बताना जरा. सिक्स वाला, ओके. क्वेश्चन नंबर 6 देखिए. तो दिस इज द डायरेक्ट कंडीशन. आप ये जानते हो स्लोप ऑफ नॉर्मल, नॉर्मल की इक्वेशन आपने लिखी है, वो डायरेक्ट बता सकते हो. देखिए क्वेश्चन नंबर 6 भी यही बता देता. आपको यदि कुछ नहीं आता तो टेंजेंट तो आता ही होगा, पॉइंट फॉर्म पे, मतलब जो टेंजेंट का पैरामेट्रिक फॉर्म होता है क्वेश्चन नंबर 6 के लिए, वो आप जानते हो yt इज इक्वल्स टू x प्लस at स्क्वायर. ये पैरामेट्रिक फॉर्म है टेंजेंट का, बट वी हैव टू फाइंड स्लोप ऑफ नॉर्मल. तो यहाँ पर स्लोप ऑफ टेंजेंट जो है वो 1/t होगा. Slope of tangent. This is 1 upon t. And we know that normal is perpendicular to the tangent. Therefore, slope of normal ho jayega minus t. So, correct answer is minus t. Samajh gaya Kunal? Sir, samjhani sir, ho slope of tangent 1 by t ka square. Isko divide karoge na, y is equals to mx plus c. The x ka coefficient kitna aayega? 1 by t. लाइन की इक्वेशन होती है y बराबर mx plus c, यहाँ पर t से डिवाइड करोगे तो x के साथ आएगा 1 upon t. हाँ सर समझ गए. जो x का कोएफिशिएंट होता है वो 1 by t, वही स्लोप होता है. स्लोप ऑफ टेंजेंट 1 by t है, तो नॉर्मल का स्लोप क्या हो जाएगा? माइनस t. समझ गया कुणाल? हाँ सर. क्वेश्चन नंबर 9 देखिए. Thank you.
टेंजेंट ड्रॉन एट एंड ऑफ फोकल कॉर्ड ऑफ पैराबोला, आपको बताया था जब भी टेंजेंट फोकल कॉर्ड पे बनाओगे तो दे ऑलवेज इंटरसेक्ट एट राइट एंगल ऑन द डायरेक्ट्रिक्स ऑफ द पैराबोला, मतलब दिस इज क्वेश्चन नंबर 9 और आपको ये कंडीशन डायरेक्ट लिखाया है जब भी आप फोकल पार्ट की एंड पॉइंट पे, दिस इज अवर फोकल पार्ट, पार्ट पासिंग थ्रू द फोकस इज कॉल्ड फोकल पार्ट, और जब भी ये फोकल पार्ट के एंड पॉइंट्स पे आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो द टेंजेंट्स ऑलवेज इंटरसेक्ट एट राइट एंगल ऑन द डायरेक्ट्रिक्स, मतलब ये जो दोनों टेंजेंट है ये जब इंटरसेक्ट करेंगी इनके बीच में एंगल 90 डिग्री होता है और दे इंटरसेक्ट एट राइट एंगल ऑन डायरेक्ट्रिक्स। आप जानते हो पैराबोला का डायरेक्ट्रिक्स एक्स बराबर माइनस, तो मतलब ओवरऑल दिस इज द स्टेटमेंट कि टेंजेंट्स एट एंड्स ऑफ फोकल कॉर्ड ऑलवेज इंटरसेक्ट ऑन डायरेक्ट्रिक्स ऑफ द पैराबोला एंड देयरफॉर उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा, तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो आंसर है वो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, एक्स प्लस ए बराबर 0। सो डायरेक्ट स्टेटमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9 और आप थ्योरी देखिए जाके, जो लिखाया है आपको वहां पर मिल जाएगा। ये तो ये डायग्राम है, इसमें एक क्वेश्चन और पूछ सकते थे कि एंगल बिटवीन टेंजेंट्स कितना होगा, सो 90 डिग्री होता है। आपने एक चीज और पढ़ी होगी कि आपको ये बताया था कि यदि मैं इसका T1 नाम दे दूं और ये T2 ले लो तो ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का कोऑर्डिनेट आता है ये A T1 T2 इन दोनों के x कोऑर्डिनेट का ज्योमेट्रिक मीन और y कोऑर्डिनेट इन दोनों हार्मोनिक मीन अरिथमेटिक मीन आता है। और जब ये दोनों टेंजेंट्स इंटरसेक्ट करेंगी तो आप जानते हो कि फोकल कॉर्ड के एंड पॉइंट्स पे जब टेंजेंट एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी तो कंडीशन होती है T1 T2 इज इक्वल टू -1। तो ये T1 T2 की जगह पर जब आप -1 लिख दोगे तो ये -A, A T1+T2। आप जानते हो ये पूरी लाइन पर x कोऑर्डिनेट -A होता है और इसलिए ये दोनों एक दूसरे को कहां पर इंटरसेक्ट करेगी, तो इससे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो ये डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर 9 डायरेक्ट स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है कि टेंजेंट्स एट एंड्स ऑफ फोकल कॉर्ड ऑलवेज इंटरसेक्ट एट राइट एंगल ऑन द डायरेक्ट्रिक्स ऑफ द पैराबोला, सो करेक्ट आंसर इज फोर्थ ऑप्शन। This is your question number 9। ये डायग्राम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई डाउट अभी इसमें है तो पूछ लीजिए। After this we discuss question number 12। नौ के बाद we discuss 12 and 13। Question number 12 again same question है, 12वां देखिए क्वेश्चन आप। सर आपने जो लास्ट में एक्सप्लेन की तो और में बताइए ना माइनस ए वाला, ये कंडीशन है कि जब T1 T2 पे मतलब एंड पॉइंट्स ऑफ ये फोकल कॉर्ड मान लेते हैं, फोकस से पास होने वाली कॉर्ड है, तो T1 T2 यदि एंड पॉइंट्स ऑफ कॉर्ड है फोकल कॉर्ड है इन पे जो पॉइंट ऑफ इंटर T1 का मतलब क्या है A T1 square 281 और T2 पॉइंट है पैरामेट्रिक A T2 square 280। तो आपने ये पढ़ा है कि T1 और T2 पे जो टेंजेंट्स हैं उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये होता है, इन दोनों x कोऑर्डिनेट का ज्योमेट्रिक मीन और इन दोनों के y कोऑर्डिनेट का अरिथमेटिक मीन। ऑल्सो यू नो दैट कि जब ये टेंजेंट्स फोकल कॉर्ड के एंड पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करेगी तो ये टेंजेंट्स की कंडीशन ये होती है T1 T2 equals to -1, T1 T2 की जो वैल्यू होती है वो -1 होती है।
So here t1 t2 ki jagah par when we put minus 1, so we get x coordinate minus a, matlab ye point is line par lie karega, kyunki is puri line par x coordinate minus a. So isse bhi show hota hai ki एंड पॉइंट्स ऑफ फोकल पार्ट पर जो टेंजेंट बनेंगे वो हमेशा डायरेक्ट्रिक्स पर इंटरसेक्ट करते हैं और उनके बीच में एंगल भी 90 डिग्री होता है. ओके सर. ओके, मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 12. So your question number 12 is from the point minus 1 comma minus 60, two tangents are drawn to this parabola, then angle. Same question है. आप जान रहे हो minus 1 comma minus 60 जो है वो directrix पर है parabola. पैराबोला आपको दिया है y square equals to 4x और आप जानते हो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होती है x equals to minus a. यहाँ पर a का वैल्यू 1. अब यदि आप minus 1 कॉमा minus 60 बनाएंगे तो हम मान लेते हैं इस पूरी लाइन पर x कोऑर्डिनेट minus 1 है, इसलिए ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट minus 1 कॉमा minus 60, ये पॉइंट इस लाइन पर कहीं लाइन है. और आपने ये भी पढ़ा है अभी पिछले डायग्राम में कि हम यदि यहाँ से टेंजेंट बना देंगे पैराबोला पर तो इनके बीच में एंगल हमेशा कितना आता है 90. तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर है 90 डिग्री. आप इसको डायरेक्टर सर्कल की डेफिनेशन से भी कर सकते हो क्योंकि आपने पढ़ा है डायरेक्टर सर्कल इज लोकस ऑफ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ परपेंडिकुलर टेंजेंट्स और पैराबोला डायरेक्टर सर्कल फॉर पैराबोला वाई स्क्वायर इक्वल्स टू 4ax इज डायरेक्ट्रिक्स. इस पैराबोला का जो डायरेक्टर सर्कल होता है वो डायरेक्ट्रिक्स होती है और आप जान रहे हो माइनस वन कॉमा माइनस 60 ये पॉइंट डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करता और इसलिए डायरेक्ट्रिक्स के किसी भी पॉइंट से जब भी दो टेंजेंट बनाओगे उनके बीच में एंगल 90 डिग्री होगा क्योंकि डायरेक्टर सर्कल इसकी डायरेक्ट्रिक्स है. और आपने पढ़ाई है डायरेक्टर सर्कल से किसी भी कर्व पर यदि आप दो टेंजेंट बनाओगे उनके बीच में एंगल हमेशा 90 डिग्री ही होगा. तो इसलिए क्वेश्चन नंबर 12 का करेक्ट आंसर है फोर्थ ऑप्शन 90 डिग्री अगेन विद द सेम रीजन. This is 12. Moving on to question number 13. कोई डाउट है इसमें तो अभी आप पूछ लो. क्वेश्चन नंबर 13 देखिए. 13 थोड़ा सा लेंदी है इसलिए ध्यान से समझिएगा. क्वेश्चन नंबर 13 आ जाता है पेज नंबर 4. क्वेश्चन नंबर 13 के 13 क्वेश्चन में सबसे पहला तो आपको बोला है टेंजेंट्स टू द पैराबोला y इक्वल्स टू x स्क्वायर प्लस 6 एट 1,7. वन सेवन पे जब आपको टेंजेंट बनानी है तो आपको बताया है डायरेक्ट जब भी कर्व पे पॉइंट होगा तो टेंजेंट बनाने के लिए आप क्या करोगे 2y की जगह पर y प्लस y1 लिखे. 2y नहीं है तो पहले 2y बना लीजिए उसे डिवाइड किया अब ये 2y हो जाएगा. 2y की जगह पर लिखेंगे y प्लस y1
एक्स स्क्वायर की जगह पर लिखते हैं एक्स इंटू एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू वन, और कॉन्स्टेंट की जगह पर लिखेंगे कॉन्स्टेंट. Therefore, equation of tangent is y plus 7 equals to 2 से multiply करोगे 2x plus 12, 7 transfer करेंगे y equals to 2x plus 5. This is our tangent. ये 1,7 पर इस parabola की tangent. हाँ बोलो. सर नहीं समझा, एक बार फिर से बताइए ना. इसके substitutions हैं. Tangent जब भी किसी कर्व पर कोई पॉइंट दिया है उस पर टेंजेंट बनाना है. तो ये टेंजेंट बनाने के लिए आपको सब्स्टिट्यूशन बताया हर जगह सेम क्या करना है. 2y की जगह पर y प्लस y1 लिखते और x स्क्वायर को x इंटू x1 से रिप्लेस करेंगे. सपोज ये पॉइंट x1 कॉमा y1, तो आपका यहाँ पर 2y नहीं था, मेरे पास केवल y दे रखा है, तो मैं पहले उसको 2y बनाऊंगा. कैसे बनाएंगे इसको 2y बनाने के लिए 2 से मल्टीप्लाई और 2 से डिवाइड करते हैं इस तरीके. ये y लिखा था, y को ऐसा लिखते हैं. अब ये वाला जो 2y है इस 2y की जगह पर लिखते हैं y plus y1, y1 हमको 7 दे रखा है तो y plus 7 हो गया. हाँ सर समझ गया. जगह पर x x1 ठीक है, तो ये बन गई हमारी टेंजेंट. अब आपको क्वेश्चन में आगे दिया है कि ये जो टेंजेंट है ये सर्कल को टच कर रही है. पैराबोला की ये टेंजेंट सर्कल को भी टच कर रही है, तो आपको बताना है सर्कल पर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, जहां पर ये सर्कल को टच करेगी उसका पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट आपने बताना है. तो देखिए सर्कल जो आपको दे रखा है वो सर्कल का सेंटर आप देख लो, बस इस सर्कल का सेंटर -8, -6 पर है. द सेंटर ऑफ दिस सर्कल है -8, -6. अब आपको बोला ये टेंजेंट इस सर्कल को टच कर रही है, तो आपको ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट फाइंड आउट करना है. क्वेश्चन मार्क है जहां पर ये टच करेगी वो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पता. तो बड़ा सिंपल सा अब हम एक कंसेप्ट यूज कर रहे हैं. We know that tangent पे perpendicular line हमेशा center से पास होती है, जिसको आप normal बोलते हो. केवल circle में ऐसा होता है. जो tangent पे perpendicular line होगी वो circle के center से पास होगी हमेशा. So ये line का equation हमको पता है, y बराबर 2x plus 5. We have to find this point of contact. To find this point of contact आप ये लाइन निकालिए जो कि नॉर्मल है. तो हम नॉर्मल का इक्वेशन निकाल रहे हैं. इसका स्लोप 2 है तो नॉर्मल का स्लोप -1/2 हो जाए. अब पॉइंट भी पता है स्लोप भी पता है तो नॉर्मल की इक्वेशन आ जाए. सो दी राइट, ये देखिए इसको सी नाम दे दिया, इसको एम नाम दे दिया. वी राइट सी एम का इक्वेशन, equation of CM. CM की equation हो जाएगी y minus y1 equals to slope x minus x1. This is equation of normal. इसको simplify कर देते further. So 2y plus 12 is equals to minus x minus 8 and hence we get x plus 2y is equals to minus 20. This is our equation number 2. And now from first and second, in dono lineo ko aap solve kariye. In dono lineo se you get the required point of contact, which is -6, -7. Aap solve kar lena. From first and second, टेंजेंट और नॉर्मल की इक्वेशन को सॉल्व करके वी गेट कोऑर्डिनेट ऑफ एम. इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को साइमल्टेनियसली सॉल्व करिए बाय एलिमिनेशन मेथड. सो वी गेट -6, -7 एंड दिस इज आवर. हां बोलिए सर. तो फिर हम जैसे पैराबोला की इक्वेशन निकाल लिए तो फिर हम ऑप्शंस से सेटिस्फाई भी कर सकते हैं ना. हां उससे भी क्रॉस चेक कर सकते हैं.
ना टेक दी स्क्रीनशॉट, क्वेश्चन नंबर 13 है ये, करेक्ट आंसर इज -6 -7. चलिए आफ्टर 13 वी डिस्कस क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 देखिए. So question number 16, the equation of ellipse whose center is at origin and which passes through the point -3, -1, -2. We have to find equation of ellipse which is passes through the point -3, -1, and -2. Center origin पर है, मतलब we have to find the standard ellipse और ये दो point से pass होने वाला equation हमको चाहिए. So we suppose that equation of ellipse x² / a² y² / b² = 1. दो अननोन है, a और b निकालने के लिए ये दो कंडीशन दी है. सो वंस वी गेट a, हाँ बोलिए सर. वो ओरिजिन पर है तो फिर हमने कैसे डिसाइड कर लिया वो स्टैंडर्ड है, वो कॉन्जुगेट भी तो हो सकता है. स्टैंडर्ड ओरिजिन पर ही होता है स्टैंडर्ड का. और सर कॉन्जुगेट का स्टैंडर्ड का मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म. स्टैंडर्ड का मतलब होता है स्टैंडर्ड फॉर्म. स्टैंडर्ड और कॉन्जुगेट ये दो जो फॉर्म है ये दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म. जब हम बोलेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब बेसिक फॉर्म. बेसिक फॉर्म का मतलब जो सबसे इनिशियल स्टेज पर आप पढ़ते हैं. जब भी सेंटर ओरिजिन पर बोला जाएगा, मतलब सेंटर ओरिजिन बोला जाएगा तो आप उसको स्टैंडर्ड पढ़ेंगे, मतलब विदाउट शिफ्टिंग. शिफ्ट नहीं किया है उसको, मतलब कोऑर्डिनेट एक्सिस एक्सिस बनेंगी हमेशा, वो मेजर हो चाहे माइनर, दोनों भी केसेस में. We have to find the values of a and b. दो unknown है. दो unknown के लिए दो condition आपको दी है, दो point से pass कराया. तो सबसे पहले -3, 1 से pass कराइए, मतलब x को -3 और y को +1 लिखेंगे. So we get equation when we pass -3, 1. So here we get 9 / a² 1 / b² = 1. This is our first equation. And again, ellipse passes through the point 2, -2. So we get 4 / a² 4 / b² = 1. In both equations, to solve them, we have to find a² or b² ka value. Now, देखिए ये को सॉल्व करने के लिए आप ये कंसीडर कर लो. 1/a² को मैं यहाँ पर क्योंकि अपॉन में है, इसलिए ऐसे लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए वी सपोज 1/a² को मैं कैपिटल ए मान लेता हूँ और 1/b² को कैपिटल बी. सो देयरफॉर वी गेट 9a + B = 1. Or here we get 4a + 4b = 1. इस इक्वेशन को 4 से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट किया, 36 - 4 = 35. ये कैंसिल हो जाएंगे, 4 - 1 = 32. Here we get a का वैल्यू 3 / 32. कैपिटल ए इज 3 / 32. कैपिटल ए का वैल्यू किसी भी एक इक्वेशन में डाल दो, यहाँ पर या यहाँ पर, सो वी गेट बी.
therefore value of p is 1 minus 9a, 9a is 27 by 32, which is 5 by 32. So a और b का वैल्यू आ गया, a स्क्वायर की वैल्यू 32 by 3 हो जाएगी, and b स्क्वायर का वैल्यू 32 by 5 हो जाएगा. Therefore, equation of ellipse x square upon a square, a square का value 32 by 3, और y square upon b square is 32 by 5 equals to 1. The final equation is 3x square 5y square equals to 32. This will be required solution. Question number 16 है. केवल कैलकुलेशन था और कुछ नहीं है इसमें. मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 19, टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस. कोई डाउट है इसमें तो पूछ लीजिए. करेक्ट आंसर सेकंड ऑप्शन है, 3x स्क्वायर प्लस 5y स्क्वायर इक्वल्स टू 32. सेकंड ऑप्शन करेक्ट. मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 19, your 19th question is, the eccentricity of ellipse is 2 by 3 and the lattice rectum is 5, center origin par hai. So we have to find the equation of ellipse. Eccentricity 2 by 3 given hai. So p is 2 by 3 and length of LR jo ellipse ka aapko diya hai wo 5 diya hai. Lattice rectum is 5. We know that LR की जो length होती है, it is 2b square by a. ये आपको 5 given. With the help of these two, we have to find the value of a and b. Once we get ab, we get the equation of ellipse. नहीं, भी कुछ नया डिस्कस करेंगे इसमें सब, ठीक है? पेपर डिस्कशन के बाद अपन टॉपिक कंटिन्यू करेंगे. सो हां, एसेंटिसिटी 2 बाय 3 दिया है और एलआर की लेंथ हमको 5 दे रखी है. वी हैव टू फाइंड इक्वेशन ऑफ एलएच, मतलब ए स्क्वायर बी स्क्वायर चाहिए. पेपर रिलेशन हमारे पास है, वी नो दैट बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर 1 माइनस ए स्क्वायर. नाउ वी कट द वैल्यूज. b स्क्वायर का वैल्यू 5 a by 2 हो जाएगा, a स्क्वायर रिमेन एज सच, एंड नाउ हियर वी पुट द वैल्यू ऑफ e स्क्वायर व्हिच इज 4 by 9. सो वी गेट 5 by 2, a a कैंसिल कर देते, दिस इज a, देन वी कैलकुलेट दिस इज 5 by 9, ये 5 5 कैंसिल हो जाएगा. सो वी गेट द वैल्यू ऑफ e व्हिच इज 9 by 2, इसका वैल्यू 9 by 2 है. कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना, ठीक है? तो बी गेट ए 9 बाय 2 यहां पर डाल दीजिए, सो बी गेट बी स्क्वायर का वैल्यू, सिंस वी हैव 2 बी स्क्वायर बाय ए इक्वल्स टू 5, 2 बी स्क्वायर इक्वल्स टू 5 इनटू ए का वैल्यू है 9 बाय 2, तो बी गेट बी स्क्वायर का वैल्यू 45 बाय 4, और यहां से ए स्क्वायर का वैल्यू 81 by 4. We get a square and b square. Once we get a square, b square, so equation of it together. X square upon a square, it is 81 by 4. Y square upon b square, 45 by 4 equals to 1. So this will be required answer.
सेकंड ऑप्शन करेक्ट अगेन. दिस इज क्वेश्चन नंबर 19. सर हाँ बोलो सर, क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर क्या है? 1 का फोर्थ ऑप्शन, सॉरी फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है. आंसर की मैं आपको 4 दिया है. a by m square 2a by m पे टच करती है. ठीक है, तो करेक्ट करा दिया, तो पहले ही बताया था क्लास में, सभी लोग करेक्ट कर लें. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है उसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, a by m square 2a by m. नाउ मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 22, 22nd एंड 23rd. 22nd and 23rd. ठीक है कुणाल, समय थोड़ा 20 बता दीजिए. तो तुमने क्या लिखा सर? 22 नॉट 20. इसका मतलब ये हुआ सर, 22 बताओ 20 नहीं बताओ. तो अभी क्या बताऊं, 20 बताऊं 22 बताऊं? 22 हो चुका है, 20 बताइए. 20 बता दो. क्वेश्चन नंबर 20, the distance between the foci 3x square 4y square equals to 48. We have to find the distance between foci, मतलब eccentricity find out करनी है. तो सबसे पहले तो उसको standard form में ला लो, 48 से divide करेंगे तो we get x square by 16, y square by 12 is equals to 1. Now we find the eccentricity. Chota wala is equals to bada wala 1 minus e square. So the value of e square is 1 minus 3 by 4, which is 1 by 4. So eccentricity of the ellipse is 1 by 2. Or we know that distance between the required distance, distance between foci is 2a. तो 2 इनटू ए का वैल्यू जो है वो 4 है यहाँ पर, और ई जो है आपने निकाला 1 बाय 2. तो नाउ ये 2 को कैंसिल हो जाएंगे एंड द रिक्वायर्ड डिस्टेंस इज 4. सो 2a 4 आता है. सेकंड ऑप्शन चलिए, अच्छा मैंने सेंट्रिसिटी नहीं लिया था. ओके सर 22 को बता दीजिए. हां 22 भी बता रहा हूं. Moving on to question number 22. भाई थोड़ा क्वेश्चन देखिए, इसके बाद स्क्रीनशॉट ले लो उसका. भाई में भी यू हैव टू फाइंड द एसेंट्रिसिटी अगेन. क्वेश्चन नंबर 22nd. Equation of ellipse आपको given है, 16x square 7y square 112. Now standard form में convert कर लीजिए सबसे पहले. This gives you x square by 7, y square by 16 equals to 1. सर बट वहां पर कोनिक दिया है. कोनिक का मतलब सभी आता है, पैराबोला भी कोनिक ही होता है, एलिप्स भी कोनिक होता है, हाइपरबोला भी कोनिक होता है. सो वी हैव फाइंड द एसेंट्रिसिटी. एसेंट्रिसिटी आपको बताया छोटा वाला इज इक्वल टू बड़ा वाला 1 माइनस ई स्क्वायर. तो ई स्क्वायर का वैल्यू इज 1 माइनस 7 बाय 16 व्हिच इज 9 बाय 16. देयरफॉर एसेंट्रिसिटी इज 3 बाय. थर्ड ऑप्शन करेक्ट है. मूविंग ऑन टू द 23rd.
क्वेश्चन नंबर 23 23 पूछा था ना, क्वेश्चन नंबर 23 और देख लीजिए। माइनर एक्सिस का लेंथ होता है 2b, सो 2a इज इक्वल्स टू 2b दिया है, वी हैव टू फाइंड द एसेंट्रिसिटी, सो दिस गिव्स यू a इज इक्वल्स टू b, बट वी नो दैट b square is equals to b square 1 minus a square. b square का वैल्यू आप डालेंगे तो a square is equals to a square 1 minus a square. ये कैंसिल आउट हो जाएंगे 2 a square 1. तो the value of eccentricity is 1 upon root 2. तो करेक्ट आंसर सेकंड ऑप्शन है। 23rd का सेकंड ऑप्शन। इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट। और कोई डाउट है पेपर में तो पूछ लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, बाकी सारे आंसर जो आपको दिए हैं वो करेक्ट है। तो किसी और क्वेश्चन में सॉल्यूशन में या आंसर की में आपको डाउट है तो पूछ लीजिए उसको, पेपर इसी आंसर की से आपका चेक होगा। केवल फर्स्ट आंसर में करेक्शन है, फर्स्ट का फर्स्ट करेक्ट है। सर सिक्स्थ का माइनस वन बाई टी है ना? हाँ सिक्स का एक मिनट रुक जाओ, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? नहीं ना, स्लोप ऑफ माइनस टी आता है थर्ड ऑप्शन, क्योंकि स्लोप ऑफ टेंजेंट वन अपॉन टी है, स्लोप ऑफ नॉर्मल माइनस टी होगा। और वैसे भी आपने नॉर्मल की इक्वेशन लिखी है तो वो आपने लिखी वाई प्लस टी एक्स इक्वल्स टू 280 प्लस 80 क्यूब, तो वहां से भी स्लोप माइनस टी ही आता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का थर्ड ऑप्शन करेक्ट, माइनस टी। चलिए तो आई होप और कोई डाउट नहीं है आपको, यह है पेपर का सोल्यूशन। एंड नाउ वी मूविंग ऑन टू नेक्स्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर व्हिच इज वेरियस फॉर्म्स ऑफ नॉर्मल। लास्ट क्लास में आपने वेरियस फॉर्म्स ऑफ टेंजेंट और साथ में कैरेक्टर सर्कल की इक्वेशन पढ़ी थी, और टेंजेंट से रिलेटेड हमने दो रिजल्ट पढ़े थे कि जब y इक्वल्स टू mx + c के बजाय लाइन की इक्वेशन आपको जनरल फॉर्म में या नॉर्मल फॉर्म में दी होगी तो क्या होती है कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। नाउ हियर वी डिस्कस वेरियस फॉर्म ऑफ नॉर्मल। तो नेक्स्ट हेडिंग डालिए, वही सेम टेबल कंस्ट्रक्ट करनी है, तीन फॉर्म पढ़ने हैं आपने, हर जगह वही पढ़े हैं। यहाँ पर फॉर्म लिखेंगे, यहाँ पर इक्वेशन, यहाँ पर फुट ऑफ नॉर्मल। टेंजेंट के केस में पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट होता है, जब नॉर्मल बोलेंगे तो वो फुट ऑफ नॉर्मल हो जाए। यूनिफॉर्म है तो पॉइंट फॉर्म है, दूसरा पैरामेट्रिक फॉर्म,
तीसरा स्लोप तो वेरियस फॉर्म ऑफ नॉर्मल तीन फॉर्म में नॉर्मल की इक्वेशन पढ़ेंगे और देखिए जब भी आपको इलिप्स में आपने ये नॉर्मल की इक्वेशन लिख ली है तो हम हाइपरबोला के लिए बड़ी इजी हो जाएगी बात क्योंकि जितना भी जहां जहां भी बी स्क्वायर आएगा आप केवल बी स्क्वायर को माइनस बी स्क्वायर से रिप्लेस कर दो और आप हाइपरबोला के सारे इक्वेशंस पे पहुंच जाएंगे इतना ही फर्क होता है इसलिए आप इसको अच्छे समझ लीजिए फिर ये आपको हाइपरबोला के लिए इजी हो जाएगा तो तीन फॉर्म है पॉइंट फॉर्म पैरामेट्रिक फॉर्म और स्लोप फॉर्म एक एक करके तीनों पर डिस्कशन करें सबसे पहली बात पॉइंट फॉर्म में जब आपको नॉर्मल बनानी है तो आप सबसे पहले पॉइंट फॉर्म में टेंजेंट की इक्वेशन सबसे पहले फॉर्म पे हम डिस्कशन करें और यहाँ पर फर्स्ट वी राइट इक्वेशन ऑफ टेंजेंट नॉर्मल लिखने के लिए पहले अपन टेंजेंट की इक्वेशन लिख रहे हैं पॉइंट फॉर्म में यू नो दैट इक्वेशन ऑफ टेंजेंट होता है एक्स एक्स वन अपॉन ए स्क्वायर प्लस वाई वाई वन अपॉन बी स्क्वायर इक्वल्स टू वन दिस इज इक्वेशन ऑफ टेंजेंट सर एक बार बस डायग्राम में बता दीजिए ना नॉर्मल किधर रहता मैं भूल गया नॉर्मल किधर नहीं रहता नॉर्मल टेंजेंट पे परपेंडिकुलर रहता ये टेंजेंट है इसके परपेंडिकुलर लाइन नॉर्मल इसको टेंजेंट बोलोगे इसको नॉर्मल ओके सर सो ये आ गया आपका टेंजेंट का इक्वेशन ये डी फॉर टेंजेंट इसका स्लोप लिख देते जो स्लोप ऑफ टेंजेंट आएगा एक्स का कोई माइनस ऑफ एक्स का कोएफिशिएंट डिवाइडेड बाय वाई का कोएफिशिएंट दिस इज स्लोप ऑफ टेंजेंट नाउ विद द हेल्प ऑफ दिस वी राइट स्लोप ऑफ नॉर्मल स्लोप ऑफ नॉर्मल इसका रेसिप्रोकल विथ माइनस साइन तो वी गेट ए स्क्वायर वाई वन अपॉन बी स्क्वायर एक्स वन दिस इज स्लोप ऑफ नॉर्मल एंड वंस वी गेट स्लोप ऑफ नॉर्मल पॉइंट तो हमको पता ही है एक्स वन कॉमा वाई वन क्योंकि इसी पे टेंजेंट बनी थी इसी पे नॉर्मल बनी पॉइंट भी आ गया स्लोप भी आ गया पॉइंट स्लोप फॉर्मूला अब अपन लिखते रहे सो वी गेट इक्वेशन ऑफ नॉर्मल which is y minus y1 is equals to slope. Slope is a square y1 upon b square x1 or x minus x1. थोड़ा और further simplify करें. अभी क्या किया है? ये वाला b square जो है इससे cross multiply करेंगे और ये वाला y1 है इससे divide करेंगे. मतलब b और y वाले term एक तरफ एक्स और ए वाला टर्म एक तरफ कर देना है मतलब वाई वन से डिवाइड कर रहे हैं बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं वी गेट बी स्क्वायर वाई अपॉन वाई वन माइनस बी स्क्वायर ओपन दी ब्रैकेट ए स्क्वायर एक्स अपॉन एक्स वन माइनस ए एंड फाइनल अरेंजमेंट करेंगे ये टर्म को यहाँ ट्रांसफर किया और ए स्क्वायर को यहाँ ट्रांसफर किया तो वी गेट जब ये वहां जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा a square x upon x1 minus b square y upon y1 is equals to a square minus b square. This is the required equation of normal. देखिए क्या किया है सबसे पहले tangent की equation लिखी है point form में उससे slope of tangent लिखा है उससे slope of normal आया point slope formula लगा के equation of normal लिया है और उसको adjust किया है तो फाइनल इक्वेशन आपने ऐसी लर्न करनी है दिस इज इक्वेशन ऑफ नॉर्मल सो पॉइंट फॉर्म में नॉर्मल का इक्वेशन है ए स्क्वायर एक्स अपॉन एक्स वन माइनस बी स्क्वायर वाई अपॉन वाई वन इज इक्वल्स टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर एंड फुट ऑफ नॉर्मल इज एक्स वन कॉमा वाई
वंस वी राइट इक्वेशन ऑफ नॉर्मल इन पॉइंट फॉर्म, एक बार पॉइंट फॉर्म में नॉर्मल का इक्वेशन आपने लिख लिया, तब पैरामेट्रिक फॉर्म आपके लिए बड़ा इजी है, क्योंकि पैरामेट्रिक में आपने केवल एक्स वन की जगह पर ए कॉस थीटा और वाई वन की जगह पर बी साइन थीटा लिखा। तो यहाँ भी हम जब भी एक्स वन की जगह पर ए कॉस थीटा लिखेंगे तो वी गेट ए एक्स sec थीटा, वाई वन की जगह बी साइन थीटा लिखोगे तो बी वाई कोसेक थीटा, यदि इक्वल्स टू राइट हैंड साइड रिमेन एज सच ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। पॉइंट फॉर्म में केवल x1 की जगह पर a cos थीटा, यहाँ पर x1 की जगह a cos थीटा लिखना, ये कैंसिल हो गया, cos ऊपर जाके sec बन गया। y1 की जगह b sin थीटा लिखेंगे, एक b कैंसिल हो जाएगा, sin ऊपर आएगा cosec बनाएगा, और राइट हैंड साइड एज सच है, केवल x1 को a cos थीटा से y1 को b sin थीटा से रिप्लेस करके we get equation of normal in parametric form. ठीक है, so take the screenshot, क्योंकि अब third case slow form में normal के लिए हमको कुछ ज्यादा काम करना है, so first you take the screenshot, then we discuss slow form में normal की equation. सर वो slope निकालने के लिए हमने वो cross multiply किए थे ना v square और s square को? हाँ, पे slope direct formula होता है, ax plus by plus c, इस लाइन में स्लोप होता है माइनस ए बाई बी, मतलब माइनस x का कोएफिशिएंट डिवाइडेड बाय y का कोएफिशिएंट। ये माइनस लगाया, x का कोएफिशिएंट x को छोड़ के बाकी सब, मतलब ये, और y का कोएफिशिएंट ये, इन दोनों को डिवाइड कर देना विद माइनस। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, लास्ट फॉर्म अपन डिस्कस करें, स्लोप फॉर्म। मूविंग ऑन टू पेज नंबर 10, स्लोप फॉर्म में नॉर्मल डिस्कस करेंगे अभी अपन। और कहीं भी, चाहे पैराबोला हो, सर्कल हो, इलिप्स हो, हाइपरबोला हो, नॉर्मल निकालने के लिए आपने यही किया है और यही करेंगे। शुरुआत सबसे पहले करते हैं नॉर्मल का इक्वेशन स्लोप फॉर्म में लिखने के लिए, फुट ऑफ नॉर्मल से शुरुआत करेंगे, मतलब पॉइंट ऑफ कांटेक्ट लेना है टेंजेंट का, वहां से पहले फुट ऑफ नॉर्मल निकालेंगे, फिर इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लिखेंगे। सर्कल में भी आपको यही बताया था, पैराबोला में भी यही बताया, अभी इलिप्स में भी यही करता हूं। तो सबसे पहले वी राइट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, कल आपने टेंजेंट पढ़ा, उसमें पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का कोऑर्डिनेट आपने ये लिखा माइनस एम ए स्क्वायर बाई सी, सी कंडीशन ऑफ टेंजेंसी होती है, और बी स्क्वायर बाई सी, यहां भी कंडीशन ऑफ टेंजेंसी है। ये कल आपने पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का कोऑर्डिनेट लिखा, और पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से वी राइट फुट ऑफ नॉर्मल, क्योंकि नॉर्मल टेंजेंट पे परपेंडिकुलर लाइन, इसलिए जहां जहां भी एम लिखा है इस पूरे फॉर्मूला में एम की जगह पर माइनस वन बाई एम लिखना है। नॉर्मल निकालने के लिए आप क्या करोगे, एम को माइनस वन अपॉन एम से रिप्लेस कर दीजिए, वी गेट फुट ऑफ नॉर्मल।
एम की जगह माइनस वन बाई एम लिख लेना आपके हाथ में, लिख दे रहा हूँ एम की जगह माइनस वन बाई एम लिखोगे जैसे ही आप, ये आपको दिखेगा ए स्क्वायर अपॉन स्क्वायर रूट ओवर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एम, और ये मिलेगा आपको बी स्क्वायर एम अपॉन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। यहां पर जहां जहां एम लिखा है एम की जगह माइनस वन बाई एम लिखोगे तो यू गेट दिस। दोनों में डिफरेंशिएट ऐसे करते हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट में एम हमेशा ए के साथ आता है जबकि फोट ऑफ नॉर्मल का एम बी के साथ आता है, कहीं भी ए के साथ एम नहीं आएगा। तो ये फोट ऑफ नॉर्मल आ गया एंड वंस वी गेट फोट ऑफ नॉर्मल हमको नॉर्मल का फोट ऑफ नॉर्मल का कोऑर्डिनेट मिल गया। सो नाउ वी राइट द इक्वेशन ऑफ नॉर्मल। तो तीसरा और लास्ट स्टेप है इक्वेशन ऑफ नॉर्मल। अभी हो जाएगा वाई माइनस वाई वन, वाई वन ये है यहाँ पे, इक्वल्स टू एम एक्स माइनस एक्स वन, एक्स वन कोऑर्डिनेट है ए स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर है, और आप इसको ट्रांसफर कर दीजिए तो फाइनल इक्वेशन हमारे हाथ में लग जाएगी वाई बराबर एम एक्स माइनस एम ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर सबसे पहले पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट लिखा, फिर एम की जगह माइनस वन बाई एम लिख के फुट ऑफ नॉर्मल लिखा, और उसके बाद पॉइंट स्लोप फॉर्मूला लगा के अरेंज कर दिया। सो यहाँ पर स्लोप फॉर्म में नॉर्मल इक्वेशन ऑफ लिख देंगे y इज इक्वल्स टू mx, दो नॉर्मल मिलते हैं माइनस वाला मैंने वेरीफाई किया कि प्लस वाला आएगा माइनस प्लस और फुट ऑफ नॉर्मल आप देखोगे तो ये फुट ऑफ नॉर्मल है, माइनस जब साइन यहां पर लेते हैं तो दोनों पॉजिटिव है, जब आप यहाँ पर प्लस साइन लोगे तो दोनों नेगेटिव आएंगे, तो प्लस माइनस ए स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर बी स्क्वायर एम स्क्वायर और प्लस माइनस बी स्क्वायर एम अपॉन स्क्वायर रूट ओवर, ये हो गया कंप्लीट आपका टेबल। तीन फॉर्म है नॉर्मल के, क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा कौन सा फॉर्म आपने यूज करना है। जब पॉइंट दिया होगा तो वी यूज पॉइंट फॉर्म, जब स्लोप से रिलेटेड बात दे रखी होगी सो वी यूज स्लोप फॉर्म, अदरवाइज वी यूज पैरामेट्रिक फॉर्म। ठीक है, तो पॉइंट फॉर्म में नॉर्मल आपने कैसे लिखा, पॉइंट फॉर्म में नॉर्मल लिखने के लिए सबसे पहले पॉइंट फॉर्म में टेंजेंट की इक्वेशन लिखी, फिर टेंजेंट का स्लोप बनाया, उससे नॉर्मल का स्लोप आया, सो वी गेट पॉइंट फॉर्म। फिर पॉइंट फॉर्म में एक्स वन की जगह ए कॉस थीटा, वाई वन की जगह बी साइन थीटा डाल देंगे, सो वी गेट पैरामेट्रिक फॉर्म। और उसके बाद स्लोप फॉर्म में शुरुआत करते हैं, सबसे पहले फुट ऑफ नॉर्मल निकालेंगे, और फुट ऑफ नॉर्मल निकालने के लिए फर्स्ट वी राइट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, सो दिस इज पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, इसमें एम की जगह माइनस वन बाई एम लिख के वी गेट फुट ऑफ नॉर्मल, फुट ऑफ नॉर्मल से वी गेट इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, सो आपको फुट ऑफ नॉर्मल भी मिल गया इक्वेशन ऑफ नॉर्मल भी मिल गया। ठीक है, सो ये तीन फॉर्म है, टेक दी स्क्रीनशॉट, कोई आपकी डाउट है क्वेरी है तो पूछिए। इलिप्स में एक पॉइंट से कितने भी नॉर्मल बना सकते हैं? नहीं देखिए, जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे
यहाँ पर जो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी है ये y बराबर mx कितने लिखे हुए हैं नॉर्मल एक पॉइंट से जब आप नॉर्मल पास कराएंगे इलिप्स पे पॉइंट दे रखा है ना तो जब इलिप्स पे पॉइंट दिया होगा तब एक ही नॉर्मल बनेगा वो पर्टिकुलर पॉइंट से लेकिन जब इलिप्स के अंदर दिया होगा पॉइंट तो फिर चार नॉर्मल बनते कितने भी नहीं बना सकते आप एम पे डिपेंड करेगा कि एम में इक्वेशन कैसी बन जाए सर फिर से एक बार बताइए देखिए जब आपको इलिप्स पे कोई पॉइंट गिवन होता है एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जब नॉर्मल लिखने आएगा तो नॉर्मल एक्चुअली होता क्या है उस पॉइंट पर टेंजेंट पे परपेंडिकुलर लाइन पे नॉर्मल तो यदि पॉइंट कर्व पर दिया है तब तो आप एक ही नॉर्मल बना सकते हो उसके एक ही नॉर्मल बनता है वहां पर ठीक है ऋषभ हाँ सर अंदर चार बनते ना लेकिन हाँ हाँ अंदर चार ओके सर इसका स्क्रीनशॉट लीजिए बोलो अनुराग खरे कोई डाउट है क्या नो सर चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अगली क्लास में मतलब कल की क्लास में हम इसमें ऑक्सिलरी सर्कल एसेंट्रिक एंगल और इक्वेशन ऑफ कॉर्ड जॉइनिंग टू पॉइंट्स और उस पर बेस कुछ क्वेश्चन करेंगे एलिप्स में अगला टॉपिक आपका ये है ऑक्सिलरी सर्कल एसेंट्रिक एंगल और नॉर्मल सॉरी इक्वेशन ऑफ कॉर्ड जॉइनिंग टू पॉइंट्स सर हाँ सर पैराबोला में तीन ही नॉर्मल बनते ना हाँ मैक्सिमम तीन नॉर्मल किसी पॉइंट से आप बना सकते हो व्हेन द पॉइंट लाइज इनसाइड द पैराबोला जब पैराबोला के अंदर आ जाएगा पॉइंट तो उससे तीन नॉर्मल क्योंकि वो डिपेंड करते कि नॉर्मल की जो इक्वेशन आपने पैराबोला में लिखी है वो वाई बराबर एम एक्स माइनस टू ए एम माइनस ए एम क्यूब लिखा है मतलब एम में क्यूबिक इक्वेशन बनती है और एम में क्यूबिक इक्वेशन बनती है इसलिए मैक्सिमम तीन नॉर्मल जा सकते हैं तो डाउट का टाइमिंग वही इवनिंग में रहेगा आपका क्लास के बाद आपको 5-10 मिनट में डाउट लेता हूँ फिर मैं उनको डाउट रहेगा पूछ लीजिए बाकी करेंगे अगली क्लास में आज के लिए फिलहाल इतना धन्यवाद बाय एवरीवन बाय सर बाय